दिल्ली में एक घटना घटी है, कितने लोगों को पता है? श्रद्धा नाम की लड़की के 35 टुकड़े किए गए। मैं उन सनातनी माता बहनों से कहना चाहूंगी कि अपनी शादी अपनी माता पिता की मर्जी से करें। अगर अपनी मर्जी से की तो 35 नहीं, आपके 70 टुकड़े हो जाएंगे। एक बार जोरदार तालियां बजाते हैं।